चैनल में स्वागत है। मैं आज एक ब्रेथलेसनेस, सांस लेने में दिक्कत, जिसमें घबराहट होती है, मेडिसिन बताने जा रहा हूँ। ये इस समय लगभग जो अपना कोरोना वायरस चल रहा है उससे रिलेटेड मेडिसिन है, उससे मिलती जुलती सिम्टम वाली मेडिसिन है। इस मेडिसिन का नाम है ग्रेनेडिया रोबास्टा। यदि हम ग्रेनेडिया रोबास्टा लेते हैं तो बहुत सारे जो कोरोना वायरस के सिम्टम हैं, बहुत सारे सिम्टम बहुत कम हो जाएंगे और पेशेंट बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, जल्दी ठीक हो जाएगा और उसके जो अदर कॉम्प्लिकेशन है वो नहीं आएंगे। जैसे ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है तो ऑक्सीजन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यदि समय रहते हम ये मेडिसिन ले लेते हैं तो कुछ पेशेंट जैसे वेंटिलेटर में चले जाते हैं तो वेंटिलेटर की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यदि हम ग्रेनेडिया रोबास्टा लेते हैं तो हमको जो है तो बहुत कुछ सिम्टम को रिड्यूस कर सकते हैं, सबसाइड कर सकते हैं। ये ग्रेनेडिया रोबास्टा मेडिसिन का सिम्टम है कि इसमें सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। इसमें जो है पल्मोनरी अस्थमा और कार्डियक अस्थमा, ये दोनों तरह के अस्थमा को कवर करती है। इसमें सबसे ज़्यादा कार्डियक अस्थमा की वजह से जरा सा भी हम मेहनत करते हैं, जरा सा पैदल चलते हैं तो हमको ब्रेथलेसनेस होने लगती है, सांस लेने की दिक्कत होने लगती है और प्लस थकान काफ़ी महसूस होती है। तो यदि ग्रेनेडिया रोबास्टा हम लोग लेते हैं 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में सुबह दोपहर शाम, तो ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा। जो पल्मोनरी अस्थमा है उसमें भी ये मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। इसमें क्या होता है, इस मेडिसिन का सिम्टम है कि जो अपना स्पूटम कफ होता है, ये कफ जो है तो काफ़ी गाढ़ा और चिपचिपा हो जाता है। चिपचिपा होने की वजह से अपना गले में और प्लस लंग्स के अंदर जो एल्वियोलाई होती हैं उसमें चिपक जाता है, जिससे कि हमको ऑक्सीजन लेने में प्रॉब्लम होती है। यदि ढीला होकर के यदि ये कफ बाहर निकल जाए तो पेशेंट को सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होगी और जिससे पेशेंट बहुत जल्दी से ठीक हो जाएगा और उसको बहुत बेटर फीलिंग होगी। इसका मेन सिम्टम है, एकदम पिक्यूलियर सिम्टम है कि पेशेंट जैसे लेटता है या लेटे अचानक एकदम उसको सांस लेने में दिक्कत होती, घबराहट होती है और उठ करके बैठ जाता है। वह पेशेंट बिल्कुल जो है लेट नहीं सकता, रात में इसका एग्रावेशन होता है, रात में है डिसीज बढ़ती है। और इसके साथ जो है तो यदि पेट में दर्द है, स्प्लीन इनलार्जमेंट है, उसमें भी यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। हेडेक के लिए आफ्टर कुनीन यूज के कारण जो है तो यदि हेडेक होता है तो उसमें भी लेफ्ट आई एंड राइट नी में पेन होता है तो ये मेडिसिन यदि हम लेते हैं तो हमारा जो है तो बहुत कुछ सांस की जो दिक्कत होती है उससे ठीक हो जाती है। इसी के साथ में मैं एक होम्योपैथिक का मदर टिंचर मिक्सचर बता रहा हूँ, जिसके लेने से सर्दी, खांसी, जुकाम और यहाँ तक कि बुखार में भी काफ़ी आराम मिलेगा। वो 3 मेडिसिन है, तीनों मेडिसिन को बराबर मात्रा में यदि मिक्स करके 30-30 बूंद दिन में 3 बार लेते हैं तो सर्दी, खांसी और बुखार में काफ़ी राहत मिलेगी, सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं जाएगी और सारे सिम्टम धीरे धीरे रिड्यूस हो जाएंगे। कोरोना वायरस में बहुत महत्वपूर्ण की जानकारी मिली है कि इसमें जो है तो कोरोना वायरस में क्या होता है कि एक तो लंग्स इंजर्ड हो जाता है। लंग्स इंजर्ड होने के कारण प्रॉपर ब्रीदिंग नहीं हो पाती और पेशेंट की डेथ हो जाती है। दूसरा यह डैमेज जो है हार्ट को करता है। हार्ट ब्लॉकेज हो जाने की वजह से, हार्ट फेल्योर हो जाने की वजह से, क्योंकि लंग्स इफेक्ट होता है, लंग्स इंजर्ड होता है, जिसकी वजह से जो अपने हार्ट से ब्लड लंग्स में जाता है वह प्रॉपर सप्लाई नहीं हो पाती। ब्लड जो ब्लड है जो ऑक्सीजन लेता है, ऑक्सीजन नहीं ले पाता प्रॉपर, जिससे हाइपोक्सिया, ब्लड में ऑक्सीजन की कमी के कारण हाइपोक्सिया होने लगता है। फेस पे ब्लूनेस आने लगती है, फेस नीला पड़ जाता है।
जिसके कारण पेशेंट को काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो ये जो ग्रैंडिडिया मेडिसिन है, ग्रैंडिडिया मेडिसिन लेने से लंग्स में ब्लड सप्लाई में कोई प्रॉब्लम नहीं आती। यदि प्रॉब्लम नहीं आएगी तो उसको सांस लेने में दिक्कत नहीं जाएगी, घबराहट नहीं होगी और पेशेंट धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। तो जानकारी मिली है कि इसमें जो है तो लीवर भी इंजर्ड हो जाता है, लंग्स, हार्ट में भी प्रॉब्लम आती है, लीवर वीक हो जाता है। तो ये सारी चीज़ों को प्रिवेंट करने के लिए होम्योपैथी के बहुत अच्छे मदर टीचर हैं। यदि अपन को हार्ट में कोई प्रॉब्लम आती है तो हार्ट के लिए भी अलग से मदर टीचर ले सकते हैं। ये मैनेजमेंट है। होम्योपैथिक्स में अपने जो मेन वाइटल ऑर्गन्स हैं, जैसे लीवर हो गया, हार्ट हो गया, इनको अपन यदि 10 से 12 दिन मैनेज कर ले गए, इनको इंजर्ड नहीं होने दिए, इंजर्ड होने से बचा दिए, तो पेशेंट बिल्कुल तरह से ठीक हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और फिर पेशेंट रिकवर हो जाएगा। रीस्टोरेशन ऑफ द हेल्थ, जिस कंडीशन में पेशेंट था उसी कंडीशन में वापस आ जाएगा। तो ग्रैंडेलिया रोबस्टा के साथ में यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो 3 मदर टिंचर लेकर के मिक्स करके और 30-30 बूंद लें। वो कौन से मदर टिंचर हैं? एक तो सिनेगा है, दूसरा सैम्बुकस नाइग्रा और तीसरा जेस्टिसिया एडाटोडा। ये तीनों मदर टिंचर 30-30 बूंद दिन में 3 बार, यदि आधे कप पानी में सुबह शाम लेते हैं तो हार्ट लंग्स में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और पेशेंट बहुत जल्दी से ठीक हो जाएगा। ये जो है लंग्स से रिलेटेड मेडिसिन है। लंग्स के लिए ये बहुत ही अच्छी कारगर मेडिसिन है। इनको 30-30 बूंद सुबह दोपहर शाम लें। और ग्रैंडेलिया यदि ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत होती है तो ग्रैंडेलिया 10-10 बूंद अलग से ले लें, जिनको अस्थमैटिक लाइक प्रॉब्लम हो रहा है। थैंक्स दोस्तों। और यदि यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें।